राधे आप सभी को। तो आज मैं आई हूँ खेत में और मम्मा और दादी जो है वो कर रहे हैं खुदाई। तो देखते हैं। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि मम्मा और दादी खेत खोद रहे हैं। मम्मा कुछ बीजना है क्या? हाँ, क्या बीजना है? पौधे लगाने बेटा, शिमला मिर्च, बैंगन, टमाटर, इतने सारे। पनीर। हाँ, और ये देखिए मम्मा ने इतना खोद भी दिया है और अब पूरा आगे तक खोदना है। हाँ बेटा। तो अभी मम्मा ने इतना आगे तक और खोदना है।